यहाँ बहुत ज्यादा खतरा है, आप पीछे रहे। भारी धुंध की वजह से गन की एग्जैक्ट पोजीशन का पता नहीं चल रहा था। एग्जैक्ट लोकेशन तुम्हारे पास है जी? नेगेटिव पैटी, विजिबिलिटी कम है, एग्जैक्ट पोजीशन दिखाई नहीं दे रही। मैं और करीब जा रही हूँ। रॉजर, ज्यादा पास मत जाना, खतरा है। चिल पैटी, मुझे आसमान में पकड़ना आसान नहीं है। आई नो यू कैन डू इट एनजे, मैं ठीक तुम्हारे पीछे हूँ। लेट्स गेट देम। पैटी ने एनजे को गन पोजीशन की तरफ जाने दिया। पैटी, 6 आर्टिलरी गन्स है जो नॉन स्टॉप फायर कर रही है। कोऑर्डिनेट्स एनजे। बिल्कुल मेरे सामने। तुम मेरे चॉपर पे एम करो, मैं हट जाऊंगी ऑन योर कमांड। रॉजर, ऑन माय काउंट ऑफ 3, टर्न हार्ड लेफ्ट। रॉजर पैटी। 3, 2, 1, मूव। पैटी की मिसाइल गन पोजीशन तक तो पहुंच गई।